हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। आज मैं एक सेकेंड रेसिपी शेयर करूंगी आप लोग के साथ। तो चलिए अभी हम बनाते हैं। पहले रेड चिली, जिंजर गार्लिक, क्यूमिन सीड और व्हाइट सेसमी सीड देकर तो मसाला का पेस्ट बना लेंगे। अभी एक कढ़ाई में तेल में थोड़ा सा लौंग, इलायची, तेजपत्ता देकर चिकन को लाल होने तक फ्राई करेंगे, उसको साइड करके रख देंगे। अभी उसी ही तेल में प्याज को भी लाल होने तक फ्राई करेंगे, उसमें आलू और जो बनाया था मसाला वो भी दे देंगे। उसके बाद टमाटर और पानी देकर उसको भुनेंगे। उसके बाद हम सारा मसाला दे देंगे। मैं लिख दिया हूँ जो जो मसाला यूज़ किया हूँ। अभी चिकन को भी देकर उसको अच्छे से भुनेंगे। उसके बाद पानी देकर और गरम मसाला देकर ये हमारा चिकन रेडी हो गया। थैंक यू फॉर वॉचिंग। आप लोग भी ट्राई कीजिए, बहुत अच्छा लगेगा।